अगले दिन ही कौवा ऊंची उड़ान भरता है, ये देखने के लिए कि किस किस पक्षी के घोंसले में अंडे रखे हैं। काफी उड़ान के बाद एक पेड़ पर एक चिड़िया का घोंसला नजर आता है, जिसमें दो अंडे पड़े होते हैं। वो बहुत खुश हो जाता है। वो जल्दी से अपने घोंसले की तरफ आ जाता है। पास में पेड़ पर चिड़िया का घोंसला मिला है, जिसमें दो अंडे पड़े हैं और हैं भी हमारे अंडों की तरह। तुम जल्दी करो, अभी मैंने चिड़िया को आम के बाग की तरफ जाते हुए देखा है। वो जल्दी से अपने दोनों अंडे उठाकर चिड़िया के घोंसले की तरफ चले जाते हैं और वो जल्दी से चिड़िया के अंडे उठाकर झाड़ी में फेंक देते हैं और इसके घोंसले में अपने अंडे रख देते हैं और जल्दी से वहां से चले जाते हैं।